अस्सलामुअलैकुम जी, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ शादरा पुल से थोड़ा नीचे आया वो, ये देखें, ये पीछे अवाम है। पानी के पास है, को डंडे में से डंडे ही लैने सी। ये देखें जी, किनारे के पास है। ये पुराना पुल है। ओए कदी बात है। पानी जो है ना साथ में गहरा होता जा रहा है। मैं आपको किनारा दिखाऊं, ये देखें, पानी का रुख उस तरफ है और ये वापस आ रहा है। इसका मतलब यहाँ से गहराई ज़्यादा है और यहाँ पे राउंड वगैरह बन रहे हैं। बाकी पुल के ऊपर जाके वीडियो बनाएंगे। $70,000 क्यूसिक बताया जा रहा है यहाँ पे पानी आया हुआ है। बाकी पुल के ऊपर जाके ना कुछ बात करनी है आपसे, आप सब भाइयों से। 78 साल हो गए हैं। तो यहाँ पे तो चलो पानी बंद था, पानी नहीं आ रहा था, नालों का पानी आ रहा था। तो ये जो बॉर्डर है, ये वाला हिस्सा जो है, यहाँ पे कोई बांध वगैरह बनता और यहाँ पे रोड बनना चाहिए था दरिया के साथ साथ, ताकि जितना मर्ज़ी पानी आ जाए सैलाब का ख़तरा ना हो। 78 साल हो गए हैं, 78 साल। और बिजली के बिल जो हैं वो इतने ज़्यादा आ रहे हैं, 10,000, 20,000, 30,000, 50,000। नए महकमे बने हैं लेकिन यहाँ तक जो है ना किसी ने पैसे नहीं लगाए। चलें बहरहाल ऊपर चल के वीडियो बनाते हैं। ये रास्ता है, यहाँ से नीचे आए हैं। ये वाला रास्ता ऊपर को जाता है, ठीक है। बाकी ऊपर चल के ऊपर आ गए हैं भाई, थोड़ा है ना। ये सामने बारादरी है। पुल के ऊपर खड़ा नहीं होने दे रहे फिलहाल। ये बारादरी है सामने। आज रात को कह रहे हैं कि 3 लाख क्यूसिक हो जाएगा रेला। आगे देखते हैं, कोशिश करते हैं वीडियो बनाने देते हैं कि नहीं। वीडियो बनाने नहीं दे रहे फिलहाल, आगे पुलिस वाले खड़े हैं। आज की वीडियो इधर ही ख़त्म करते हैं।
है फिर।